हिचकी, ये प्रॉब्लम जब चालू हो जाए तो बंद होने का नाम नहीं लेती। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को ये प्रॉब्लम को कम करे ऐसे कुछ पॉइंट्स दिखाऊंगी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम ऑन टच एंड क्योर चैनल। इसके लिए हमें हमारे हाथों में आगे की तरफ मिडल फिंगर पर टूवर्ड्स फर्स्ट फिंगर, यहाँ हमारी स्टमक मेरिडियन पास हो रही है, तो यहाँ फर्स्ट जॉइंट से थोड़ा सा नीचे यहाँ ST 40 नंबर का पॉइंट हमें मिलेगा। इस पॉइंट को आप 4 से 5 बार इस तरह से प्रेस करिए ताकि ये पॉइंट हमारा एक्टिव हो जाए और इस पॉइंट को हमें सीडेड करना है। तो एक व्योल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट स्किन पर टच करे, इस तरह से हम इस मैग्नेट को लगा कर रखेंगे। दूसरा पॉइंट मिलेगा बैक साइड में हमें हमारे हाथों में, यहाँ यूरिनरी ब्लैडर का 57 नंबर का पॉइंट है ये। इस पॉइंट को इस तरह से 4 से 5 बार आप प्रेस करिए और इस पॉइंट को भी हमें सीडेड करना है। तो एक व्योल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट स्किन पर टच करे, इस तरह से हम इस मैग्नेट को लगा कर रखेंगे। ये बाइलेटरल पॉइंट है, आपको दोनों हाथों में ये सारे पॉइंट्स सेम जगह पर मिलेंगे। मैग्नेट के रिजल्ट आपको फास्ट मिलेंगे। अगर आपके पास मैग्नेट नहीं है तब आप ये पॉइंट्स पर मेथी के दानों को भी लगाकर रख सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव पॉइंट्स है ये। इस यूज़फुल वीडियो को सभी लोगों के साथ शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हैव अ नाइस डे।